रुक जाओ अल्लाह के प्यारे बंदो, जब वीडियो आपके सामने आ ही गया है तो एक छोटी सी दुआ पढ़कर जाओ। जो भी इस दुआ को पढ़ेगा, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि कितनी भी बड़े उसके गम हो, परेशानियां हो, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त अपने फ़ज़ल व करम से दूर फरमा देंगे। और ये हदीस बुखारी की हदीस है मेरे दोस्त, जिसका मफ़हूम है इस दुआ से गम परेशानियां दूर होती है। मेरे साथ में पढ़े और सवाब कमाना चाहते हो तो शेयर करें। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाहुम्मा रहमतक अर्जू फ़ला तकिलनी इला नफ्सी तरफ़त आइन व अस्लिह ली शानी कुल्लुहु ला इलाहा इल्ला अंत।